वो मोती के भांति चमकते मोर को नचाने तो फिर आना, वो रंग बिरंगे फूलों के बागीचे महकाने तो फिर आना, इंद्रधनुष के रंग बिखराने तो फिर आना, गली किनारे कागज की नाव चलाने तो फिर आना, ए बरखा सुहानी ऋतु तो फिर आना। सोच उनके बारे में जो सड़कों पे सोया करते हैं, जो एक ही जोड़े कपड़े में हर त्योहार मनाया करते हैं, जो अनजान बन बिन कहे हर दम यूं ही सहते हैं, जो जिम्मेदारियों की बेड़ी में खुद को ही खो बैठे हैं, उनके लिए तू थोड़ा रुक जाना, चढ़ी रात के उस पहर मत आना, हे बरखा सुहानी ऋतु तू फिर आना। मैं सोच समझ खत लिख दूंगी, कुछ स्नेह भरा रस लिख दूंगी, लिख दूंगी चाय पकौड़े भी और संग भीगना लिख दूंगी, सारी यादें उन लम्हों की मैं कागजात पर लिख दूंगी, फिर यादों को ताज़ा करने और कदमों को ठहराने को, ए बरखा सुहानी ऋतु तू फिर आना। अगर अच्छा लग रहा है तो क्या कर सकते हो। ऑलराइट, सो देयर इज अनदर पोयम जिसका टाइटल है बेवक्त थी मेरी आशिकी, कोई छीन न ले मुझसे मेरे हाथों की रेखा, एक रेखा इनमें तेरे नाम की भी है, एक तेरे साथ की, एक तेरी चाह की तो एक तेरी प्यास की भी है, देख उन लम्हों में तेरा साथ भी था, तू भी था और तेरा एहसास भी था, जिसकी ढलती हुई शाम का सवेरा तू था, उसकी हर पल की जिद का कारण भी तू था, फिर चाहे गुस्ताखी नजरों की हो या हो दिलकश नजारों की, जिक्र तो हर बात में सिर्फ तेरा ही था, मानो खुद से ज्यादा तवज्जो देने की मेरी फितरत न थी, मानो खुद से तवज्जो देने की मेरी फितरत न थी, पर तुझे खुद से ऊपर रखने का फैसला भी मेरा ही था, यूं तो मनमोहक नजारों के लुक खूब ले चुकी थी, पर तेरी मुस्कान के पिघलना तो जैसे लाजमी ही था, तुझसे जुड़ी बातों का विवरण तो मुझसे खत्म होगा ही नहीं, पर समय का बोध तो मुझे रखना ही था। थैंक यू।